नमस्कार मित्रो मित्रो एक वार फिर आपका साथी आपके सामने नई रचना लेके प्रस्तुत है जिसका सीड़ शक है पशूधन आज के हालात में एक तरफ तो हम कहते हैं गव माता और दूसरी तरफ वही गव माता बजारों में सडकों पर गंदी जगे पर गलियों में खुली गूम रही है बहुत देनी हालत में उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने अपने पसुपालक भाईयों को और किसानों को ये रचना जो है समर्पित कर रहा हूं सुने ओ मेरे भोले भाले किसान तु कहलाता अनधन का भगवान पर पसुधन भी है तेरे सुक की खान इसको मत विसरायतु तेरा पसुधन सडक पर खुला घुम रहा उल्टा सीधा खाकर इधर वो धर वो जूम रहा हादसे का सिकार सब को घायल कर रहा ना जाने वो कब हो जाए बीमार इसको मत विसरायतु अनधाता तुझको माने हम हरित क्रांती का जनक भी जाने हम फिर स्वेत क्रांती को क्यों फिर स्वेत क्रांती से क्यों घवरायतु इससे मत घवरायतु पसुधन को मत विसरायतु शहरों में आकर क्यों भटकता है तुझको पैसे खातिर खून पसीना करता है तुझ पसुधन महिमा पहचान यही काम आये ग्रामीन परिवेश साधन आमद तीरी बढ़ाये फिर क्यों बिर्था ही परवासी कहलाये तुझको सहरों में आकर क्यों भटकता है तुझको पैसे खातिर खून पसीना करता है तुझको पसुधन महिमा पहचान यही तेरे काम आये ग्रामीन परिवेश साधन आमद तेरी बढ़ाये फिर क्यों बिर्था ही परवासी कहलाये तुझको मानले तुझ पसुधन तेरा आधार है उनकी हर बस्तु बढ़ाती तेरा ब्यवपार है गोबर से इधन खाद रसायन गोबर से इधन खाद धुबबती गैस और बिजली आई गोमुत्र बनाए पेजल रसायन और दबाई जिससे इन संसाधनों में तेरी आमद बढ़ाये मानस के पैरों से सर्तक जूती और टोपी पसुओं का हर अंग उपियोग में आए जीते जी सेवा करता तेरी और मेरी मरने पर ढाचा भी सोंद्रिय प्रसाधन दे जाए छचियावर छाच पे नाच न चाए दूद दही मक्खन घी और छाच नानक पर रीजो काना सुद विसराए जिस पर रीजे काना सुद विसराए पसुधन है सुख की खान मत इसको विसराए तू और मेरी सुनले भूले भाले किसान तू कहलाता अनधन का भगवान पर पसुधन भी है तेरे सुख की खान मत इसको विसराए तू मत इसको विसराए तू रादे रादे झाले